फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रही हूँ चूने का प्रयोग कैसे करना चाहिए। आजकल सभी के शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम की कमी होती जा रही है। ये पनवाड़ी से आप चूना ला सकते हैं। ये 2-4 रुपए का मिल जाता है। इसको हम निकाल लेंगे। इस चूने को हम किसी भी मिट्टी के बर्तन में निकाल लेंगे। इसको मैंने पहले से पानी में डिप करके रखा था। ये बिल्कुल साफ़ है। आप मार्केट से इस टाइप का दीपक आपके घर में हो सकता है या थोड़ा सा बड़ा इस टाइप का दीपक भी ले सकते हैं। इसके अंदर हम अपना चूना डाल देंगे। इसमें मैंने ये सारा चूना डाल दिया है और इसको हम पानी से भर देंगे और हम टाइम देख लेंगे। दोपहर के 3 बजे हैं। कल बिल्कुल ठीक 3 बजे ही हम क्या करेंगे, इसका जो पानी है इसको चेंज कर देंगे, ये निकाल देंगे और नया पानी डाल देंगे। सेम प्रोसेस हम ऐसा 5 दिन तक करेंगे और जब नेक्स्ट डे जो छठा दिन होगा, छठे दिन हम इसी तरह से पानी को निकाल देंगे इसी 3 बजे ही सेम टाइम पे, और अंदर से हम चूना निकाल के अपनी इस डब्बी में भर के रख लेंगे और फिर इस डब्बी को हम अपने फ्रिज में रख लेंगे। छठे दिन ये चूना हम प्रयोग कर पाएंगे और उस चूने को आप एक गेहूं के दाने, चावल के दाने या एक बाजरे के दाने जितना चूना उसमें से हम लेके अपने किसी भी जूस में डाल के या पानी में डाल के हम ले पाएंगे।